वेलकम फ्रेंड्स, होप यू आर वेल। फ्रेंड्स, हम आज देखेंगे हम वावेल पेयर्स ई और ए जब एक साथ होते हैं तब हम कैसे पढ़ेंगे और इसको कैसे बच्चों को सिखाएंगे। वावेल ई और ए ये दोनों लेटर जब एक साथ होते हैं उनकी डिफरेंट वर्ड में डिफरेंट टाइप की साउंड होती है, तो इसीलिए ये बहुत एक डिफ़िकल्ट टॉपिक है। इसीलिए फ्रॉम क्लास केजी से बच्चों को इस साउंड के बारे में पढ़ाना बहुत ही ज़रूरी होती है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं दिखाऊंगी हम बच्चों को किस तरह से सिखाएंगे और इसके अलग अलग साउंड क्या है। फर्स्ट हम देखेंगे लॉन्ग साउंड ऑफ ई, जो कि वेरी कॉमन साउंड है ई और ए की। बहुत सारे ऐसे वर्ड्स आपको बच्चों की कॉपी में बुक में मिलेगा जहां पर इसकी लॉन्ग साउंड पढ़ना पड़ता है, जैसे कि टी, TEA, टी, यहाँ पर हम लॉन्ग साउंड ऑफ ई पढ़ते हैं। उससे पहले मैं बोल दूं लॉन्ग साउंड एंड शॉर्ट साउंड क्या होता है। लॉन्ग साउंड मतलब हम उसकी नेम बोलते हैं, मतलब ई का नेम है ई, और थोड़ा सा टाइम लेके हमको बोलना पड़ता है ई, टी। ठीक उसी तरह से पी, PEA, पी। बच्चों को आप इस तरह से पढ़ाइए कि विथ पिक्चर, बच्चों को कुछ पिक्चर के साथ बच्चों को कुछ वर्ड्स पढ़ाना बहुत ही ज़रूरी है। इसलिए देखिए मैं TEA इस तरह से मैं पिक्चर दी हूँ। PEA, हमको EA को क्या पढ़ना है ई। लीफ, LEAF, ली मतलब एल यहाँ पर ल, ई को ई पढ़ रहे हैं, ल ई लीफ। ठीक उसी तरह से बिन, BIN, बिन। रीड, READ, रीड। मीट, मील, लीव। अब बच्चों किस तरह से पढ़ाएंगे या फिर बच्चों किस तरह से सिखाएंगे, इसके लिए आपको बच्चों की एक कॉपी में या फिर आपकी पर्सनल डायरी में आपको इस तरह से पेज रखना है जहां पर आपको लिखना है कि लॉन्ग साउंड ऑफ ई। और क्लास केजी में बच्चे हैं तो साइंस पढ़ रहे हैं, उनकी इंग्लिश बुक है, बहुत सारे स्टोरी होंगे वहाँ पर, राइम्स हैं, वहाँ पर देखिएगा लॉन्ग साउंड ऑफ ई का जो वर्ड्स आपको दिख रहा है, जहाँ पर ई ए को ई पढ़ते हैं, उस वर्ड्स को कलेक्ट करके यहाँ पर आपको लिख के रखना है कि बच्चे जब पढ़ने के लिए बैठे तब एक बार यहाँ पर वो पढ़े। इससे क्या होगा, बच्चों को याद रहेगा कि प्लीज वर्ड में ए को हम ई पढ़ेंगे, ईच वर्ड में ई और ए को हम ई पढ़ेंगे। ठीक उसी तरह से टीच, सी, पिक, बिग, सिट। तो यहाँ पर हम बच्चों को क्या पढ़ा रहे हैं, ई और ए जब साथ बैठे तब हम उनको क्या पढ़ेंगे, ई। क्या है, लॉन्ग साउंड ऑफ ई। जब बच्चे इसको अच्छे से कर पाए, उसका फिल अप दीजिए, मैचिंग दीजिए, जब कर पाए तब आप डिक्टेशन भी कराइए। देन आपको सोचना चाहिए कि आपके बच्चे रेडी है ई और ए की और एक न्यू साउंड के लिए। देन हम देखते हैं वो साउंड क्या है। अब हम देखेंगे ई और ए की अलग साउंड। ई और ए की और एक साउंड है जो है कि शॉर्ट साउंड ऑफ ई। जैसे होता है ना ह, एन, हेन, मतलब ई का साउंड ए होता है, टेन, हेन, बेन, मेन। ठीक उसी तरह से तो हम बच्चों को किस तरह से पढ़ाएंगे, न्यू साउंड। तो बच्चों को आप पूरा एकदम क्लियरली बोलिए कि देखो ई और ए दोनों लेटर को हम पढ़ चुके हैं, तो उसकी एक साउंड है कि ई, जैसे कि टी, पी, लिफ। पर और एक साउंड है ई और ए की, और एक साउंड है, तो क्या है, चलो देखते हैं। वो है शॉर्ट साउंड ऑफ ई, जिसे तुम पढ़ते हो ना, हेन, टेन, मेन, गेट, लेट।
ठीक उसी तरह से यहाँ पर ई और ए को जब तुम एक साथ देखोगे तब तुमको पढ़ना है ए, पर ये शॉर्ट है इसलिए हमको जल्दी बोलना, मतलब खींचना नहीं है साउंड को। हेड, ब्रेड, हेल्थ, स्टेडी, रेडी, ब्रेथ, ट्रेड, वेदर, रेड। यहाँ पर रीड की पास्ट फॉर्म है यहाँ पर रेड। तो ये है मेन साउंड ई और ए की, मतलब ई और ए की साउंड 3 है, मैं बोल चुकी हूँ, जो कि लॉन्ग साउंड ऑफ ई, शॉर्ट साउंड ऑफ ई और एक साउंड है वो है लॉन्ग साउंड ऑफ ए। पर 70% वर्ड आपको मिलेंगे जो कि ई की लॉन्ग साउंड और ई की शॉर्ट साउंड को बेस करके है। मतलब ई ए रहे इस टाइप का जो वर्ड आप देखेंगे तो 70 to 80% वर्ड्स या फिर लॉन्ग साउंड ऑफ ई हो रहा है, मतलब ई ए को लॉन्ग साउंड ऑफ ई पढ़ रहे हैं, या फिर ई ए को शॉर्ट साउंड ऑफ ई पढ़ रहे हैं। बहुत ही कम वर्ड्स होते हैं जहां पर लॉन्ग साउंड ऑफ ए पढ़ा जाता है, जहां पर आप ए की नेम बोलते हैं, मतलब ए, और थोड़ा सा खींच के मतलब लेनली बोलते हैं, लंबा बोलना पड़ता है ए। तो चलिए देखें वो वर्ड्स क्या है। मैं इन वर्ड्स को एक्सेप्शन में ली हूँ क्योंकि हम बच्चों को क्लियरली पढ़ाएंगे, जहाँ पर हम उनको बोलेंगे कि ई ए की दो साउंड है, एक है ई और एक है ए। तो ये ज़्यादा उनके लिए अच्छा रहेगा क्योंकि ज़्यादातर वर्ड्स तो वो दोनों साउंड पे ही काम करता है। तो लॉन्ग साउंड ऑफ ए कहाँ कहाँ आता है, बहुत ही कम वर्ड्स है। मैं 3 वर्ड्स मुझे मिला है, आपके पास और भी वर्ड्स हो गए तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। जैसे कि ग्रेट, ब्रेक, स्टेक। यहाँ पर हम साउंड सुन रहे हैं ए, मतलब ए पर थोड़ा सा लेनली, मतलब ज़्यादातर टाइम लेना पड़ता है ए बोलने टाइम, इसलिए इसके लॉन्ग साउंड ऑफ ए बोला जाता है। जैसे कि ग्रेट, ब्रेक, स्टेक। यहाँ पर जो क है देख रहे हैं, तो इसके बारे में हम बोल सकते हैं कि जब हम क को के लिख रहे हैं तब उसका पहले का जो साउंड है वो लॉन्ग साउंड होना चाहिए, लॉन्ग साउंड ऑफ ए, ठीक है। और कब कब हम ई ए को ए और ई नहीं पढ़ते हैं, वो है जब बॉसी आर रहता है। हमको सबको पता है कि जब भी वावेल के बाद आर रहता है तो साउंड, वावेल की साउंड चेंज हो जाता है। तो बॉसी आर के लिए या फिर देख रहे ई आर, आर्थ, यहाँ पर साउंड चेंज हो रहा है, हाँ, जो कि एक्सेप्शन है ई आर, आर्थ यहाँ पर। ठीक उसी तरह से और एक वर्ड्स मुझे मिला है जो कि आइडिया। यहाँ पर दोनों वावेल को अलग अलग पढ़ा जा रहा है, आइडिया। ए था इसका एक्सेप्शन। मैं लॉन्ग साउंड ऑफ ए को एक्सेप्शन इसलिए ली हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ बच्चे विथ क्लियर कंसेप्ट पढ़े कि ई ए की 2 मेन साउंड है, एक है लॉन्ग साउंड ऑफ ई और एक है शॉर्ट साउंड ऑफ ई। इससे उनकी पढ़ाई में जो कॉन्फिडेंस ज़्यादा रहेगा, क्योंकि हम सबको पता है कि लॉन्ग साउंड ऑफ ए और शॉर्ट साउंड ऑफ ई एक ही सुनने को हम लोग को आ रहा है। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि हम बच्चों को अगर पढ़ाएंगे तो ई ए की 2 अलग अलग साउंड पढ़ाएंगे, एक है लॉन्ग साउंड ऑफ ई और एक है शॉर्ट साउंड ऑफ ई। तो इस तरह से बच्चों को समझाइए। आपको किताब में या फिर आपकी कॉपी में इस तरह से देखिए, मैं यहाँ पर मेरी पूरी ब्लैंक है, अभी तक मुझे टॉम के बुक में नहीं मिला है शॉर्ट साउंड ऑफ ई, जो पढ़ रहा है अभी वहाँ से मैं कलेक्ट करके यहाँ पर रखी हूँ। तो आपको भी इस तरह से कलेक्ट करके रखना है अपने बच्चों के लिए, जिससे उनको अच्छा लगेगा पढ़ने के लिए। एक साथ एक ही साउंड का वर्ड्स उनको पढ़ाना है तो वो याद रख पाएंगे इजीली। पढ़ाने के बाद इस टाइप का वर्कशीट उनसे जरूर करवाइए। देखिए, मेक वर्ड्स एंड मैच देम विथ द पिक्चर। यहाँ पर क्या लिखना है, सीट, ई ए का साउंड सीट, ई सीट मैच करना है देन। तो इस तरह से वर्कशीट उनसे ज़रूर कराइए और बच्चों को इस तरह से साउंड के बारे में पढ़ाइए, क्योंकि साउंड सीखने से इंग्लिश लिखना पढ़ना बहुत ही ईजी हो जाता है। आई होप कि आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी तो एक लाइक ज़रूर दीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ।
अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए मेरे नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। आपकी वैल्यूएबल कमेंट्स ज़रूर लिखिए और आपके पास इस टाइप का वर्ड्स अगर रहे तो ज़रूर कमेंट में लिखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।